بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرضين روي وأرواحنا العالمين لتراب مقدم الفداء اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يدافع عن الذين امنوا ان الله لا يحب كل خوان كفور درود بج محمد وعلى محمد کی ذات اقتصبر اللهم صل على محمد وعلى محمد سورہ مبارکہ حج کی آیت نمبر 38 کی تلاوت کا شرف حاصل ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے ایک قانون ہے پرنسپل ہے کہ ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا کہ یقیناً اللہ اپنے بندوں کا دفاع کرتا ہے جو بھی مومن ہوگا اس کو ڈیفینڈ کون کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کرے گا اور اگلا حصہ یہ ہے کہ ان اللہ لا یحب کل خوان کفور کہ بے شک اللہ کو اچھا نہیں لگتا کون اچھا نہیں لگتا وہ شخص جو خیانتکار ہے اور ناشکرا ہے شکر بھی نہیں کرتا اور خیانت بھی کرتا ہے وہ اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے اللہ کو جو پسند ہے وہ اللہ اس کو ڈیفینڈ کرے گا اور جو اللہ کو پسند نہیں ہے اس کو بالکل بھی اللہ ڈیفینڈ نہیں کرے گا بلکہ وہ خیانتکار اور ناشکرا ہے جسے اللہ یقیناً پسند نہیں کرتا یہ ایک آیت ہے یہ آیت اس لیے پڑھی کہ یہ خود جس شہید کا آج تذکرہ کرنے جا رہے ہیں انہوں نے پڑھی تھی وہ کون ہیں شہید وہ یہ والے شہید ہیں شہید یعنی لکھا ہوا آیت اللہ ڈاکٹر محمد حسین بہشتی یا شہید بہشتی کے نام سے مشہور ہیں بہت بڑے عالم دین مفکر اور بہت عظیم انسان تھے آیت اللہ بروجردی کے شاگرد بھی تھے علامہ طباطبائی کے بھی شاگرد تھے اور امام خمینی کے بھی شاگرد تھے ان کی خوبیاں جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں انسان واقعاً حیران ہوتا ہے کہ اس زمانے میں اس قسم کا ذہن رکھنے والے کم لوگ ہوتے تھے ان کی خوبیاں یعنی ان پر پورے سمجھے کہ کتنے کتنے درس ہونے چاہیے جانے کے لیے ابھی آگے ذکر کروں گا کہ یہ شہید بہشتی کی یہ تصویر آپ دیکھ رہے ہیں ہی ہیڈ اسٹارٹیڈ ریلیجیس اسٹڈیز ان ایران اصفہان اینڈ میڈ این ریلیجیس انسٹیٹیوٹ انہوں نے اصفہان کے قریب سے ہی یہ وہاں کے اصل میں تھے اور بعد میں پھر قم اور تہران میں آئے تھے آپ دیکھ لیں بالکل جوانی کی تصویر ہے ان کی اور جو ساتھ بھی کھڑے ہیں وہ بھی بالکل نوجوان ہیں بچے اور نوجوان ہیں جو ان کے ساتھ ہیں ان کی خوبی کیا تھی اس زمانے میں آج سے سمجھیے 60-70 سال پہلے 40 سال تو ہو گئے شہید ہوئے ہوئے اس سے بھی 30 سال پہلے لے جائیے 30-40 سال پہلے 70-80 سال پہلے جب انہوں نے یہ چیز سٹارٹ کی تو شروع سے ہی اور بعد میں اور زیادہ بھی جو چیز معمولاً علماء میں نہیں ہوتی ہے کمی ہوتی ہے طلاب میں پہلے زیادہ کمی تھی یہ اب الحمدللہ یہ دور ہو گئی ہے کافی حد تک دور ہو گئی ہے کہ وہ لوگ معمولاً یعنی جو ہمارے لوگ ہوتے ہیں ہماری سنت کے جو ابا کبا پہنتے ہیں بہت زیادہ مینج اور آرگنائز نہیں ہوتے یہ ایک حقیقت ہے کہ لیکن یہ اس ٹائم بھی بہت مینج تھے آرگنائزڈ تھے اور ان کو یہی ہوتا تھا کہ ایک جو بھی کام کریں سسٹمیٹک کام کریں اس ٹائم شروع سے ان کی یہ سوچ تھی سسٹمیٹک انسٹیٹیوشن ہو تو وہ بھی سسٹمیٹک ہونے چاہیے ادارے بنائے انہوں نے مدرسے بنائے تو اس میں بھی زبردست سسٹم لانچ کیا انہوں نے جو مدرسہ بنایا وہ عام مدرسہ نہیں تھا ان کو یہ بات سمجھ میں آئی ہوئی تھی اس ٹائم کہ خالی اگر دینی تعلیم دے دی جائے تو یہ طالب علم دنیا کا مقابلہ نہیں کر سکتا یہ اس ٹائم ان کی یہ سوچ تھی سوچ دیکھیے ان کو یہ تھا کہ دین اور دنیا جسے ہم کہتے ہیں دنیاوی تعلیم اور دینی تعلیم یہ کہتے تھے کہ ایک ایسا انسٹیٹیوٹ ہو کہ جس میں یہ دونوں چیزیں طالب علم پڑھے یہ کہتے تھے کہ میڈیکل ہو انجینئرنگ ہو کوئی بھی اور سوشل سائنسز ہوں یہ سب دینی تعلیم ہے
यह गलत तकसीम है यूनिवर्सिटीज़ की, हम लोगों ने यूनिवर्सिटीज़ को अलहदा कर दिया है और मदरसों को अलहदा कर दिया है। वो कहते थे कि जो भी इंसान की ज़रूरत है और जो भी इंसान के लिए इल्म यूज़फुल है वो दीनी इल्म है, वो दुनियावी इल्म नहीं है। बस इन्होंने मदरसे में भी अपने में भी और बाद में पूरा स्कूलिंग की स्कूल बनाए जिसका नाम भी यही रखा दीन और दानिश, यानी जिसमें दीनी तरबियत भी होगी, दीनी तालीम भी होगी, दुनियावी तालीम भी होगी। ये याद रखिए वो आलिम जो दीनी और दुनियावी दोनों पढ़ा हो और गहराई से पढ़ा हो वो फिर मार नहीं खाता सोसाइटी में। जो फकत थोड़ी सी चीज़ें पढ़ के हो, कुएं का मेंढक हो, वो उसको दीन भी सही समझ में नहीं आता और वो दुनिया भी नहीं सही समझता, इसीलिए हर्डल्स क्रिएट करता है। लोगों को देखेगा वो कहेगा ये दुनियादार हैं, जबकि नहीं, उसको बड़ी सोच नहीं होगी। तो ये शहीद बहिश्ती ने उस टाइम ये चीज़ की और उस टाइम इन्होंने जो काम किया वो ये कि अपने स्टूडेंट्स को राइटर बनाया कि आप लोगों ने कैसे थीसिस लिखने हैं, कैसे उस टाइम तो मीडिया क्या था, न्यूज़पेपर थे या बुक्स थी, कि कैसे बुक्स लिखनी है, कैसे तुम राइटर बन सकते हो, कैसे अपने मज़हब को डिफेंड करना है, तुम लोगों ने उस टाइम ये चीज़ सिखाई। और अगली चीज़ ये कि ये फकत इस बात पर नहीं रुके, यानी पूरा एक इनका मदरसा जो इन्होंने स्टूडेंट तैयार किए, बाद में इनकलाब को चलाने वाले वो हो गए, पेन लोग हो गए, जो इनके शागिर्द हैं अभी भी वो मैंने देखे हैं कि वो वाकई बहुत मैच्योर इंसान हैं, स्पिरिचुअली भी और वैसे भी बहुत माशाल्लाह ज़हीन लोग हैं, जो बड़ी बड़ी पोस्टों पर बैठे हैं अभी भी वो इनके शागिर्द हैं, या इनके वो उस मदरसे में जो मदरसा हक्कानी के नाम से मशहूर था, जो बाद में मदरसा शहीदैन हुआ, और ये इस इंस्टीट्यूट के पढ़े हुए बहुत समझदार हैं और बड़ी बड़ी पोस्टों पर अभी भी ईरान में भी और बाकी जगहों पर भी मौजूद हैं। ये चीज़ आप लोग ज़हन में रखिएगा। शहीद बहिश्ती आहिस्ता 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 यहाँ तक पहुँच गए कि अभी आप खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि इनकलाब के बाद और इनकलाब के करीब इन्होंने ईरानी गवर्नमेंट जो हुकूमत है इनकलाब का, ईरानी गवर्नमेंट का कॉन्स्टिट्यूशन भी लिखने में मेन रोल इनका है। आपको पता है कि जमात अब बनानी हो तो उसका कॉन्स्टिट्यूशन होता है या नहीं होता? आप लोगों में से जो आप बैठे हैं कि जिन्होंने लिखा फिर साइन भी किए, मैंने वो कॉपी भी देखी कि सारों पिछले साइन भी थे, तो इन लोगों को ज़्यादा पता कि कॉन्स्टिट्यूशन बनाना आसान नहीं होता, सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। फिर एक जमात का कॉन्स्टिट्यूशन बनाना और फिर एक कंट्री का बनाना, वो वही बना सकता जो खुद मुज्तहिद हो, जिसको पता हो कि हर हर बात मज़हब के हवाले से खाओनी है, दीन और दुनिया के हवाले से खाओनी है, ये इनका काम था। और फिर इमाम खुमैनी के हुक्म से ये जब शहीद हुए उससे पहले ये चीफ जस्टिस थे, फर्स्ट चीफ जस्टिस ईरान के ये थे, बस यहाँ तक ये पहुँचे हैं। अब आगे सुनिए कि ये जो है इंसान, ये वो हम कहते हैं जहान दीदा, जिसने दुनिया देखी हुई थी, ऐसा नहीं था कि वो एक शहर में रहा हो। जब ये इनकलाब से पहले की बात है, इनको आयतुल्ला मीलानी, उस टाइम बहुत बुज़ुर्ग वार थे, या आयतुल्ला खानसारी, उन्होंने कहा कि तबलीग के लिए आप जर्मनी जाइए, इनको कहा। ये इनकी पिक्चर भी आप देख रहे हैं, सेंटर में खड़े हैं। तो उनके इसरार पर ये जर्मनी गए, जर्मनी 5 साल इन्होंने गुजारे। उन 5 साल की बरकत इतनी हुई कि आज भी उस बरकत, आज भी जर्मनी में शियों के हवाले से जो बरकत देखी जाती हैं उसकी बहुत बड़ी वजह शहीद बहिश्ती थे। तवज्जो रखिएगा मेरी तरफ। पहला काम क्या किया उन 5 सालों में, काम देखिए क्या किया जर्मनी में। पहला ये काम किया, जो सारे स्टूडेंट्स थे उनकी एक अंजुमन बनाई, उनको भी सिस्टमेटिक तरीके से लाए कि इस्लामिक स्टूडेंट, वो जो थी ना इस्लामिक स्टूडेंट एसोसिएशन, उसमें सारे जो मुस्लिम स्टूडेंट्स थे उनको इन्होंने रखा कि जो बाहरले दुनिया से आए हुए थे जर्मनी में पढ़ने के लिए, ताकि उनका अकीदा ख़राब ना हो, उनको पता हो अल्लाह क्या है, उनको पता हो रसूल क्या है, उनको इमामत का पता हो। बस जो सारे इस्लामी स्टूडेंट थे उनको इकट्ठा किया, उनकी एक एसोसिएशन बनाई। दूसरा काम जो इन्होंने किया इसके साथ साथ, क्योंकि खुद बहुत स्ट्रॉन्ग थे फिलोसफी में, PhD थी इनकी, उधर से डॉक्टर जो कह रहा हूँ PhD डॉक्टर थे, मेडिकल डॉक्टर नहीं थे, और उधर से आयतुल्ला थे, मुज्तहिद थे, यानी जो इतने लेवल पर पढ़ा हो वो फिर उसको सब समझ आती है। और इंग्लिश और जर्मनी की लैंग्वेज जो है उन लोगों की है उसमें भी ये फुल थे अल्हम्दुलिल्लाह, यानी स्ट्रॉन्ग थे, इनको इंग्लिश भी फुल आती थी और जर्मन लैंग्वेज भी फुल आती थी। इस वजह से इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता क्या किया,
के शिया और इस्लाम को इंट्रोड्यूस करवाया जर्मनी की यूनिवर्सिटीज़ में, जर्मनी के लोगों में, वहाँ के मुफक्किरीन में, पढ़े लिखे लोगों में ये बात फैलाई इन्होंने। और तीसरी चीज़ के जो अभी भी मौजूद है वहाँ इस्लामिक सेंटर हमबर्ग में, वो शहीद बहिश्ती का बनाया हुआ है, इन्होंने उसकी बुनियाद रखी थी इस्लामिक सेंटर। आप लोग जहाँ भी जाते हैं कनाडा में, मसलन टोरंटो में इस्लामिक सेंटर होता है, न्यूयॉर्क में जाएँ इस्लामिक सेंटर ऑफ फलां, तो जो इस्लामिक सेंटर हमबर्ग में है वो शहीद बहिश्ती का बनाया हुआ है। अब जो भी बरकत होंगी, जो भी प्रोग्राम होंगे, हमेशा उनको इसमें अजर और सवाब मिलता रहेगा। ये नुक्ता ये है हमारे लिए, जो नुक्ता है वो यही कि हम देखें अगर कोई कमी है किसी जगह और वो कर सकते हो काम करें, वो आइंदा पूरी नस्लें उससे फ़ायदा उठाएंगी। 40 साल का अरसा गुजर चुका है, पता नहीं कब तक, जब तक रहेगा उसका सवाब उनको मिलता रहेगा। ये शहीद बहिश्ती की ये शख्सियत थी। अब जब इनकलाब आ गया, जो मैंने मेन चीज़ आयत भी पढ़ी है और जो चीज़ बताने की है, और आप लोगों ने, ख़वातीन ने भी और हज़रात ने भी जो चीज़ याद रखनी है वो ये है कि इस शख्सियत, क्योंकि ये बहुत मुखलिस इंसान थे और मुनाफिक नहीं देख सकते थे इन्हें, कि जो ईरान में मुनाफिकीन थे वो एक पूरा ग्रुप था, बनी सदर और उसका एक ग्रुप था, जब उन्होंने देखा कि ये बंदा जो है बहुत होशियार है, इनकलाब के बाद इन्होंने देखा कि ये बहुत होशियार है, चीफ जस्टिस भी है, ये किसी से रियायत नहीं करता, ये तो अगर कोई भी गलत करेगा ये टांगेगा उसको, सही है, और कोई यानी वो इनके सामने तेज़ी, होशियारी, चालाकी भी वो नहीं चल सकती थी जो नेगेटिव होती है। इन्होंने बॉसों को हिलने नहीं दिया और इल्मी तौर पर भी बहुत स्ट्रांग थे। किया क्या दुश्मन ने, मुनाफिकों ने, इनके खिलाफ बहुत प्रोपेगंडा किया है, इतना प्रोपेगंडा किया है कि जब अभी बताऊंगा आपको कि जब ये शहीद हो गए तो इमाम खुमैनी ने एक जुमला कहा, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा इनकी शहादत कुछ भी नहीं है, इनकी शहादत कुछ नहीं है इनकी मजलूमियत के सामने, जितने ये मजलूम थे वो मजलूमियत इनकी शहादत से ज़्यादा सख्त है। किया क्या इनके ख़िलाफ़ हर रोज़ नया प्रोपेगंडा होता था। पहला प्रोपेगंडा ये किया कि ये इसकी वाइफ जर्मन की खातून है, जर्मनी वाली है, वो मुसलमान भी नहीं है, शिया भी नहीं, उसको कोई फारसी भी नहीं आती, ठीक, यहाँ से प्रोपेगंडा शुरू किया कि यानी ये इसकी बीवी वहाँ की है, अगर बीवी वहाँ की भी हो तो कोई बुरी बात तो नहीं होती, लेकिन वो ताकि लोगों को ये हो कि ये जासूस, इसकी बीवी और ये भी सही बंदा नहीं है, इतना प्रोपेगंडा किया, हत्ता जो मोमिनीन थे उनको भी ये यकीन हो गया कि ये बंदा एक नंबर नहीं है, इसकी बीवी जर्मन की है। और फिर शहीद बहिश्ती ने क्या किया, आप मामूलन किसी आयतुल्ला की बीवी की पिक्चर नहीं देखेंगे, मामूलन आप लोग नहीं देखते किसी की बीवी की, आप आयतुल्ला ने बीवी को साथ बिठाया हो, और ख़ास तौर पर 40-50 साल पहले, उस टाइम तो और ज़्यादा सख्त था पर्दा, लेकिन इन्होंने हर जगह पर जब ये प्रोपेगंडा देखा तो अपनी वाइफ जो जर्मन की नहीं थी, ईरानी थी, उनको साथ लेके जाते थे, और वो फिर लेडीज़ में लेक्चर भी देती थी, बताती थी कि मैं ईरानी हूँ, इस्लाम के बारे में देती थी, कुछ कोई जर्मन नहीं थी, फिर उसके बाद भी प्रोपेगंडा करते थे कि ये कोई और औरत को पकड़ के ले आया है, अपनी बीवी को नहीं, यानी दुश्मन जो है छोड़ता नहीं था जान, इतना प्रोपोगेट किया। दूसरी चीज़ जो प्रोपोगंडा किया वो ये कि एक कातिल है आयतुल्ला तालकानी का, आयतुल्ला तालकानी भी बड़ी शख्सियत थे, वो फौत हो गए, और फिर इसके बाद प्रोपोगंडा हुआ कि ये इमाम खुमैनी के बाद ये बनना चाहता है, इसलिए इन्होंने आयतुल्ला तालकानी को जहर दे दिए। अब देखिए ये दूसरा प्रोपोगंडा, किसी के बारे में कत्ल का इल्ज़ाम लगा देना, और शहीद बहिश्ती भी आप देखें कि या तो ये कि लोगों का जवाब देते रहें या ये कि अपना काम करें, ठीक। तीसरा प्रोपोगंडा और शायद सबसे ज़्यादा सख्त हो, तीसरा प्रोपोगंडा ये था कि ये शिया ही नहीं है, विलायत अमीरुल मोमिनीन का इकरार ही नहीं करने वाला, सुन्नी है असल में, सही है, ये सुन्नी है, ये शिया है ही नहीं। एक साथी ने तो यहाँ तक आकर कहा इनसे, आहिस्ता से कहा कि आप नमाज पढ़ाते हैं, और पीछे कुछ बंदे आए हुए हैं स्पेशली तौर पर आपको चेक करने के लिए कि आप अलीउल वलीउल्लाह इकामत में पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते, तो इन्होंने कहा, इनके साथी ने कहा कि आज ज़रूर ज़रा ऊंची आवाज़ से इकामत कहिएगा। तो उस दिन शहीद बहिश्ती ने इकामत कही, और उस दिन अलीउल वलीउल्लाह अशहदु अन्ना अलीउल वलीउल्लाह नहीं कहा, नहीं पढ़ा। जब नमाज ख़त्म हुई तो वो जो है वो इनका साथी ने कहा कि आप हर रोज़ पढ़ते हैं, आज आपको क्या हुआ, आज मैंने आपको कह दिया था तो आपने जानबूझ के नहीं पढ़ा।
उन्होंने कहा कि अली की विलायत मेरे दिल में है और मैं पूरे दिल और जान से अली की विलायत को कबूल करता हूँ और उस पर फिदा होने के लिए तैयार हूँ। लेकिन आज जब अली अशहदु अन्ना अली वलीउल्लाह कहने लगा तो मुझे ये एहसास हुआ कि आज मैं अली की विलायत को अली की विलायत समझ के नहीं कह रहा बल्कि इनके मुखालिफों को राज़ी करने के लिए कह रहा हूँ, इसलिए मैंने छोड़ दिया कि ये मुस्तहब है, मैं ये छोड़ देता हूँ। ये ना हो कि अली की विलायत में खुलूस ख़त्म हो जाए। आइंदा पढ़ूंगा लेकिन आज नहीं पढ़ूंगा इनके सामने, ये मुखालिफ ये समझें कि मैं अगर इकरार करता हूँ तो इनकी वजह से, ये इनकी भूल है, मैं नहीं पढ़ूंगा। सही, यानी ये इतने ज़्यादा प्रोपगंडे हुए इनके ख़िलाफ़ और हमेशा इनसे यही कहा गया कि आप कुछ जवाब दें, आप कुछ जवाब दें, आप कुछ जवाब दें। तो इन्होंने ये आयत पढ़ी जो आज मैंने आपके सामने पढ़ी है कि इन्नल्लाह युदाफ़ अनिल्लदीना आमनु, कि अगर मैं मोमिन हूँ बाईमान हूँ तो मेरा अल्लाह दिफा करेगा, अल्लाह मुझे डिफेंड करेगा। फिर अल्लाह ने ऐसा डिफेंड किया कि फिर सारी नस्लें याद करती रही इनकी मजलूमियत को। बस मेन चीज़ जो शहीद बहिश्ती की है याद रखनी आपने, वो मजलूमियत है और वो इनके खिलाफ होने वाला प्रोपागंडा है और प्रोपागंडे को फेस करना आसान नहीं होता है वाकई, ये एक है। और ख़ास तौर पर जो इस पोस्ट पर हूँ, खुद इमाम हुमैनी कहते हैं कि जो लोग तेहरान में टैक्सी में बैठते हैं दो लोग, वो टैक्सी पर बैठते साथ ही शुरू कहाँ से करते हैं, इनको गाली देते हैं तब बैठते हैं, इतना ज़्यादा लोगों में रिवाज हो गया था, इतना मुनाफ़िकों ने इनके ख़िलाफ़ फ़ज़ा बना दी थी। अब आपको समझ आती है कि मौला अली को जब वो मौला अली शहीद हो रहे हैं मस्जिद में, मस्जिद कूफा में, और शामी कह रहे हैं कि अली का मस्जिद में क्या काम था, ये क्या चीज़ है? प्रोपोगंडा, प्रोपोगंडा ये, यानी यहाँ तक पहुँचा देता है। तो अली वाले भी जो होते हैं वो भी फिर फेस करते हैं और जवाब नहीं दे सकते, कितनों को जवाब दें? सबसे दर्द सर यही है। अगली चीज़ जो आप देख रहे हैं, ये देखिए शहीद बहिश्ती की अपनी वाइफ के साथ पिक्चर है, फैमिली के साथ भी। उस ज़माने में उलमा तस्वीरें नहीं खिंचवाते थे, अपनी भी तस्वीरें खिंचवाने में हिचकचाहट महसूस करते थे। शहीद बहिश्ती की फैमिली के साथ तस्वीरें हैं और ये इतने इनके बारे में बहुत सख्त थे, स्ट्रिक्ट बहुत थे, जबकि इनके बेटे भी कहते हैं, वाइफ भी कहती है, स्ट्रिक्ट नहीं थे। लेकिन लोग क्योंकि डिसिप्लिन और मैनेज नहीं होते, इसीलिए उनको लगता है कि ये बंदा सख्त है। जो भी जिसने प्रिंसिपल्स बनाए हों अपने ज़िंदगी के, उस पर अगर चले तो लोग कहते हैं सख्त है। इनकी बीवी बच्चे कहते हैं कि वो बहुत नरम दिल इंसान थे। तो हुआ ये कि जुम्मे का दिन जो है वो छुट्टी का दिन होता है ईरान में, तो जुम्मे के दिन इनके साथी आ गए क्योंकि चीफ जस्टिस थे कि आइए मीटिंग है। तो इन्होंने कहा सारा हफ्ता काम करता हूँ सुबह से रात तक, लेकिन जुम्मे का दिन जो है वो छुट्टी है, वो फैमिली का दिन है, जाओ सबसे कहो कि आज मीटिंग नहीं हो सकती, आज मैं फैमिली को लेकर घूमने जा रहा हूँ, पार्क जा रहा हूँ, आज नहीं आऊँगा। तो वो जो आए हुए थे वो खुद बहुत बड़ी पोस्ट के थे, उन्होंने यूँ माथे पर बल बनाए कि ये क्या ये कह रहे हैं। तो उन्होंने कहा आज फैमिली का टाइम है, आज कुछ भी हो जाए नहीं जाऊँगा। यानी ये इस हवाले से स्ट्रिक्ट थे टाइमिंग के हवाले से। अगर कोई भी किसी शख्स ने इनसे टाइम मांगा, उसने कहा कि मैं 9 बजे आपके पास आऊँगा, इन्होंने कहा ठीक है, अब काम बताओ, उसने कुछ बताया, इन्होंने कहा ठीक है आधे घंटे में तुम मेरे साथ बात कर लेना। वो 9:10 पर आया इनके घर, तो आया, इन्होंने बिठाया, सलाम वाली बैठाया, चाय पिलाई, तो इन्होंने कहा कि तुमने 10 मिनट ज़ाया कर दिए अपने, बाकी 20 मिनट रह गए, उसमें से 10-15 मिनट तुम चाय पियोगे और फिर 5-7 मिनट रह जाएंगे, देख लो कि क्या करना है। उसने कहा कोई बात, मैं चाय शाय पीता हूँ, फिर इस दफ़ा बात नहीं हो सकेगी, मैं फिर आपसे एक और टाइम लूँगा। वो यानी इतना डिसिप्लिन था उस ज़माने में। बाज़ औक़ात होता ही है कि लोगों को एहसास दिलवाने के लिए उस सोसाइटी में वो लोग समझते नहीं हैं कि इन लोगों के पास टाइम, जो इनका टाइम कीमती है, उनको एहसास दिलाने के लिए ऐसा करना पड़ता है। लेकिन जो सोसाइटी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी लिखी हो, टाइम वेस्ट ना करती हो, उसको टाइम उलमा देते हैं, ज़्यादा देते हैं। ऐसा नहीं है कि वो कहें कि तुम 10 मिनट हो गया उसके बाद उठ के चले जाओ, ऐसे बद अखलाक नहीं है। फकत बाज़ जगह ये एहसास दिलवाना होता है कि टाइम कीमती है और अगला बंदा उस टाइम की कीमत को नहीं समझता। ये इनकी फैमिली के हवाले से एक चीज़। और बस आखिरी चीज़ जो आपको बतानी है वो यही कि इनका असल इतना ज़्यादा प्रोपोगंडा जब इनके खिलाफ हुआ तो हुआ ये कि इमाम खुमैनी ने भी इन्हें अपने पास बुलाया और उन्होंने इनसे बातें की और उन्होंने ये कहा कि मैंने ख्वाब देखा इमाम खुमैनी ने कि मेरी ये जो आबा है ना ये जल रही है, ये आबा मेरी जल रही है। और उसके बाद ये कहा कि तुम अपना ख्याल रखना,
तुम अपना ख्याल रखना, ये कहा और चले गए। ये शहीद बहिश्ती उनके पास से उठ गए। फिर बाद में किसी को कहा कि ये जो बहिश्ती है ये मेरी अबा है, बहिश्ती मेरी अबा है। और हुआ यूँ कि ये एक वो इजलास था इनकी पार्टी का, और सबको बुलाया हुआ था, कुछ MNA भी थे और कुछ बड़े बड़े हुकूमती अहदेदार भी थे। ये जो मुनाफिकों का ग्रोह था असल, वो टारगेट कर रहे थे शहीद बहिश्ती को कि अगर ये रहता है ना बंदा तो फिर क्या होगा, फिर जो है वो इनकलाब बड़े स्पीड से आगे बढ़ेगा और बहुत स्ट्रॉन्ग होगा। इसको ख़त्म करो तो फिर क्या होगा, अगर खुमैनी जाता है तो फिर इनकलाब नीचे गिर जाएगा। इसी तरह इनको ये स्पीच दे रहे थे एक हॉल के अंदर, तो उसी जगह पर वो इन लोगों ने मुनाफिकों ने अपने मुनाफिकों ने यानी कोई बाहर से नहीं था, कोई अपने ही थे कि जिन्होंने बम रखा और जब इनकी स्पीच हुई तो वो ब्लास्ट किया। ये और इनके साथ 72 शहीद हुए, वो जो बड़े रैंक के थे, वो जो इनकलाब को समझें कि आइंदा लीड करने वाले लोग थे, एलीट क्लास थी वो, क्लास के जो आइंदा इनकलाब को लीड करने वाली थी, वो सब शहीद हो गए 72 लोग। इसीलिए मशहूर है जैसे शुहदाए करबला का वो फिगर है, अदद है, इनके भी वही अदद था 72। इसीलिए कहते हैं 72 तन हफ्ता दो तन 72 शुहदा। इसी बहुत ज़्यादा जगहों का नाम, शहरों का नाम, उस वो जो चौक होते हैं उनका नाम इसी हफ्ता दो तन पर है, यानी 72 शहीदों के नाम पर है, ताकि ये शहीद और उनका नाम हमेशा ज़िंदा और सलामत रहे। शहीद बहिश्ती उनमें से थे। और ये आखिरी चीज़ जो कहना चाहूँगा कि इन्होंने सबसे बड़ी खसूसियत, जब भी नाम जहन में आए आपके जहन में दो चीज़ें आनी चाहिए, एक डिसिप्लिन इनका जो हम लोगों को अपनी जमात में भी अपनी ज़िंदगी में भी पैदा करना है, और दूसरी चीज़ जो प्रोपगंडा है उसका जवाब देना या उस पर सब्र करना कि अल्लाह फिर आपकी तरफ से जवाब दे। ये दो चीज़ें याद रखिएगा कि बड़े इंसान की खसूसियतों में से और ख़ास तौर पर शहीद बहिश्ती की ये दो खसूसियात थी कि जो बहुत ज़्यादा हाईलाइट हुई। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि खुदा तबारक व तआला हम सबको शहीद बहिश्ती की सीरत को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद।